देख सकते हो मेरे पास एक इलेक्ट्रॉनिक ड्रिल मशीन है जो कि बहुत ही स्मूथ चलती है। और बात किया जाए बहुत ही पावरफुल है। और लोडिंग की बात किया जाए तो बहुत ही लोडिंग उठा रही है। और इसके साथ में 2 बैटरी है, एक ये रही और ये किसमें लगी हुई है जो कि मैं खोल के दिखा रहा हूँ। देख सकते हो बहुत ही अमेजिंग है और कुछ इस तरह की दिख रही है और चलने में बहुत ही अच्छे से चल रही है जो कि मैं दिखा रहा हूँ अभी। तो देख लेना बहुत ही अमेजिंग ड्रिल चल रही है और बहुत ही अच्छी चल रही है जो कि लोडिंग भी उठाने लायक है। देखना मैं रोक नहीं पा रहा हूँ, नहीं रोक पा रहा हूँ। बहुत ही अमेजिंग है ड्रिल, तो जाके ले लेना।